के इस वीडियो में पढ़ेंगे। सबसे पहली वर्ड है MOP, मोप। दूसरा वर्ड है टॉप। तीसरा है हॉप, पॉप, बॉक्स, फॉक्स, ऑक्स, टॉय और बॉय। बाबू, ऐसे वर्ड्स को आप अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे तो आप ग्रामर के साथ साथ आप प्रोनाउंसिएशन भी आपका सही हो जाएगा, क्योंकि आपको अच्छे से पढ़ना ज़रूरी है। पढ़ने